नमस्कार मोर प्रिय दर्शक बंधु मु लेखिका श्रीमती अन्नपूर्णा महांती मोर ये अरूपम स्टार चैनल जोटा कि मोर केवल नुह आपण चैनल पाखे पहुँची पारी चैनल रे आपण मानकर भल पाया आपण देइचंती ए चैनल रे केते गुडी मो द्वारा लिखित गीत कविता आपण माने देखि पारछंती सुनि भी पारिछंती आपण मानकर एमिति जदि सपोर्ट ए चैनल को रुए तेबे निश्चिंत भाव में आगु ये चैनल टी जाई परिबो बोली मोर विश्वास। आज ये चैनल रे मु गोटे वंदना आपण मानक पढ़ी सुनेबी जे वंदना टी आमर महिमा धर्मावलंबी ब्रह्म अवधूत गोविंद बाबा द्वारा रचित। जेतबळे संसार को बहुत दुख पड़ता सेतबळे बाबा विकल ही प्रभु को प्रार्थना करथिले जे संसार को केमिति प्रभु कल्कि अवतार आसी उद्धार करने से अंतररू निवेदन करथिले। मोर विश्वास आपण माने ए वंदनाटी सुनिले आपण मानक मन को निश्चिंत भाव में शांति आसीबो प्रभु को गोटे विश्वास भी आसीबो। आउ तेबे आमे डेरी करबानी वंदनाटी पढ़िबा। नम लेख महिमा जय वीरवना पद बिंदे बंधु अच्छी दोष कर क्षमा जय जय परम ब्रह्म नित्य निरंजन जय जय जगज्योति विपद भंजन जय जय अणकार महाशून्यवासी जय जय विश्वतत्र सदा विनाशी जय जय अनादित शिष्य चिंतानंद जय जय सर्वव्यापी शून्य शब्दनाद जय जय हे निर्वेद सत्य सनातन जय जय अनाहत शून्य पूर्ण ब्रह्म जय जय अप्युक्त अलेख महिमा जय जय अनामिका अजपावना जय जय ज्ञानदाता प्रभु पिता माता जय जय रूप हे दिय मुख्य रास्ता जय जय भवबंध तारक कारक जय जय कृपा नव ब्रह्मांड पालक जय जय दीनबंधु दुख विनाशन जय जय अंतर्जमी अनंत आसन किरूप गुण बनी सदगुरु स्वामी अरखित गोविंद रघेन हे दैनी अभय चरण तले करिछि भरोसा अविरते जनाऊछि फेड़ मो दुर्दशा काय मन वचन रे पशुछि शरण अमोक्ष पिंड को प्रभु दिय परित्राण माया काया बही एति नाही किछि लाभ तब श्रीपय रे एका लगाइछि भाव मार किंबा तार प्रभु जहा ताहा कर गुरुपद बिना अन्य आश्रय नहीं मोर महासंकट रे पड़ी करुअछि लय ज्ञान नाभ दे भव पारी करी निय दुनियार रीति देखि लागे अति भीति कि बुद्धि करी पितिले थय नहीं मती कंठ दे कही प्रभु देवतारे वीर कल्कि बेश धरी आसब मर्त्य नेछ संहार कर शेष कली काले सत्य धर्म बछा बछि हेब तेतबेले बेल को बेल त काल हेउछि प्रबल सदाचार सत्य धर्म करुछि दुर्बल भल त कहिले मुड़े मणुछंती सल गोविंद बोइले बुझ हे अनादि मूल इति श्रीमत ब्रह्म ज्ञान गीतांजलि प्रार्थना विश्व पदे नाम प्रथम अध्याय समाप्त। तेबे वंदनाटी तो आपण मैंने शुणिले आउ विश्वास आपण मानक निश्चिंत भाव में आपण मानक मन को शांति मिली। तेबे केते जन लिखिछंती मैडम भल कैमेरा मगातु ये सब बेले तो कैमेराटा जे सब आम जे यहाँ तो घरे शूटिंग होची घरे आम करूँ मत भी मोर भाया जड़े स्त्री लोक कोऑपरेट करदी आपण मानकर स्नेह ममता चैनल प्रति रहा तेबे मु आपण मानक प्रतिश्रुति दूची आपण मानक निश्चिंत भाव में भल गीत भल कैमेरा रे भिन्न भिन्न स्वादर गीत आपण मानक पहुँचाई पारि बोली मोर अंतर विश्वास आ समस्त भाया मुझे कहूँ आपण ये चैनल को निजर भल पाइबा दिंतु आउ आपण आगू नापी साहाय्य करूँ। रहुची तेबे नमस्कार।